अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आपका अपना कोलार ट्रू न्यूज़ चैनल और आपके अपने चैनल की तरफ से आप जो तस्वीरात देख रहे हैं केरहल्ली रोड सुल्तान तिपसंद्रा, जहां पर मस्जिद हज़रत अफज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के नाम से तामीर मस्जिद और आरजी मस्जिद का इफ्तिताह के तस्वीरात देख रहे हैं, जहां पर कल बरोज़ जुम्मा ज़हर की नमाज से इफ्तिताह हुआ और वहां का मस्जिद की तामीरी के काम के तस्वीरात भी हम आपको आपके चैनल की तरफ से आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। शहर कोलार सुल्तान तिपसंद्रा यूनाइटेड लेआउट केरहल्ली रोड कोलार तामीर मस्जिद हज़रत अफज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का इफ्तिताह हुआ। इस मस्जिद का कुल तामीर रकबा 60/80 में किया जा रहा है, यानी कि मस्जिद की तामीरी काम 60 और 80 के साइज़ में किया जा रहा है। यहाँ पर कल फ़िलहाल नमाज के लिए आरजी मस्जिद तामीर की गई है, जिसमें नमाज मुकम्मिल नमाज की जा रही है और कल बरोज़ जुम्मा मस्जिद के इफ्तिताह और तामीरी काम का आगाज़ के लिए आए हुए मेहमान खुसूसी हज़रत मौलाना हाफिज़ क़ारी अब्दुल तव्वाब साहिब रशादी क़ासिमी दामत बरकातहुम, मोहतमिम दारुल उलूम फ़ैज़ुल इस्लाम इस्माइल पेट बेलंजपुर, मौलाना क़ारी अलहाज सैयद अब्दुल रहीम साहिब रशादी दामत बरकातहुम नायब मोहतमिम दारुल उलूम फ़ैज़ुल इस्लाम इस्माइल पेट बेलंजूर और दूसरे आए हुए थे। और इस मस्जिद के लिए वहाँ पर कुछ ख़ास वहाँ पर जो मस्जिद के तामीरी काम के लिए हिस्सा लिए हैं और मोहल्ला वालों के लिए और गाँव वालों के लिए ख़ास और ख़ास दुआ की गई और मस्जिद के लिए मस्जिद के जो अहकाम होते हैं उस पर बयान किए। तो वहाँ के सारे तस्वीरात आप देख सकते हैं आपके अपने चैनल की तरफ से। और इस मस्जिद के कल के सारे प्रोग्राम में वहाँ पर आए हुए मेहमान ये कि स्टील एहसानुल्लाह खान नरसापुर, नौशादुल्लाह खान, रियाज़ अहमद उर्फ रफ़ीक कैंडटी चेयरमैन और शफीक अहमद सागर टूर्स एंड ट्रैवल्स हज और दूसरे कई मेहमान वहाँ पर आए हुए थे जो इस मस्जिद में हिस्सा लिए थे। सब वहाँ पर मौजूद रहे और आए हुए मेहमानों को सबको गुलपोशी की गई। तो आप देख सकते हैं आपके अपने चैनल की तरफ से आए हुए मेहमान अब्दुल हज़रत मौलाना हाफिज़ क़ारी अब्दुल तव्वाब साहिब रशादी क़ासिमी दामत बरकातहुम और हाज हज़रत मौलाना क़ारी अलहाज सैयद अब्दुल रहीम साहिब रशादी दामत बरकातहुम को मस्जिद के ज़िम्मेदारों और मोहल्ले के ज़िम्मेदारों की तरफ से गुलपोशी करते हुए और इन हज़रात के हाथों से आए हुए दूसरे जो मस्जिद को में खिदमत अंजाम दे रहे हैं उनको भी गुलपोशी करते हुए आपके अपने चैनल की तरफ से। और वहाँ पर जो नौजवानों के लिए और अमायदीन के लिए जो दीन के कुछ अहकामात होते हैं वो यानी कि एक मैसेज पहुंचाते हुए आप देख सकते हैं और सुन सकते हैं आपके अपने चैनल की तरफ से। अगर आपको ये तस्वीरात और चैनल पसंद आए तो आपके दोस्तों अहबाब मोबाइल तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि कोलार के अतराफ़ किनाफ के अखबारात तस्वीरात के ज़रिए हम आप तक पहुँचाने में कामयाब हो सकें। शुक्रिया। हज़रत मौलाना हाफिज़ क़ारी मोहम्मद तव्वाब साहब जो बानी मोहतमिम दारुल उलूम फ़ैज़ुल इस्लाम जो बेलंजपुर में है, ये सफीजुल इरशाद का जो बड़ा मदरसा है उसके बाद की ये शाख पैदा हुई। 40-45 साल से मदरसा तामीर होने के बाद बहुत से हाफिज आलिम और सारे फारिग हो चुके हैं। तमाम कर्नाटका के अंदर जितने भी हाफिज हैं तकरीबन 40-50% हाफिज जितने भी क़ारी आलिम जो भी वो इस मदरसे से फारिग होकर हैं और अपना कीमती वक्त गुजार कर मौलाना अब्दुल तैयब साहब दारुल महतिम दारुल उलूम फ़ैज़ुल इस्लाम बेलंजपुर जिला तमिलनाडु से और ये हालत सही नहीं है, तबीयत नासाज है, फिर भी हमारी दावत पर कबूल करके अलहाज हाफिज़ क़ारी अब्दुल रहीम साहब नायब मोहतमिम दारुल उलूम फ़ैज़ुल इस्लाम बेलंजपुर मदरसे से हैं और दूसरे जो मेहमान खुसूसी हैं
वो हाफिज और कारी मौलाना अलहाज मोहम्मद हनीफ साहब दामद बरकातहू वो भी यहाँ पर मौजूद है। इंशाअल्लाह इस मौके पर दुआए खानी होगी और कुछ चंद बातें मौलाना फरमाएंगे। आज इस अल्लाह के घर की निस्बत पर हम जमा हैं, अपने मोहल्ले में जमा है, अपने अल्लाह के घर की मुनासबत से जमा है। ये एक अलग फजीलत है। अल्लाह के घर की मुनासबत एक अलग चीज़ है और अल्लाह के खातिर जमा होना ये एक अलग चीज़ है। दो फजीलतें अल्लाह ताला हमें अता किया है और किसी भी नेक काम की अल्लाह ताला हमें अपनी तौफीक से हटकर कोई चीज़ हम नहीं कर सकते हैं। कि अल्लाह का फजल हम पर हुआ, उसकी इनायतें थी, उसकी मेहरबानी थी कि अल्लाह ताला उसके अपने घर की मुनासबत से हमें आने का और जमा होने का मौका इनायत किया। इस मौके पर अल्लाह की इस घर की मुनासबत के मुताबिक दो चंद नसीहतें फरमाकर दुआ करें। प्लास्टिक कवर काट अब बढ़ो जनाब रिजवान साहब कहीं भी है वो थोड़ा यहाँ तशरीफ लाएं, मौलाना के दस्ते मुबारक से अपनी साल पोशी हासिल करें। जनाब नौशाद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने स्टेज पर आए और मौलाना के हाथ से दस्ते मुबारक से साल पोशी तकसीम करें। जनाब रिजवान साहब से गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। वाले नईर साहब हाजी नईर साहब से गुजारिश की जाती है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और मौलाना साहब साहब से गुजारिश करते हैं कि वो अपने साहब से गुजारिश है कि मौलाना के दस्ते मुबारक से अपने साल पोशी हासिल करें। विधायक साहब से हमला वक्बट के विधायक साहब अल्लाह मुबारक जमशेद अल्लाह मुबारक। इस मस्जिद के पेशवा से गुजारिश करता हूँ कि मौलाना के हाजी साहब से गुजारिश करते हैं कि